अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर सईद शेख आपके अपने चैनल हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम के साथ। आज जिस टॉपिक के बारे में मैं आपसे डिस्कस करूंगा उसका नाम है स्पायरोमीटर। स्पायरोमीटर क्या है, इसके यूजेस क्या हैं, किस तरीके से हमें इस्तेमाल करना चाहिए और किस कंडीशन में हमें यूज़ करना चाहिए, ये सब मैं आपसे आज डिस्कस करूंगा। सबसे पहले ये कि ये स्पायरोमीटर है जिसको हम यूज़ करवाते हैं। देख लीजिए आप इसको। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि क्या किसी को पता है कि हमारे टोटल लंग्स की कैपेसिटी कितनी होती है? मीन्स कि हम जो सांस लेते हैं उसमें जो फेफड़ा हमारा फूलता है उसकी कैपेसिटी, टोटल कैपेसिटी कितनी है? यकीनन बहुत सारे लोगों को पता होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। तो उसकी कैपेसिटी होती है 6 लीटर। 6 लीटर, 5 to 6 लीटर। वो हमें स्पायरोमीटर के ज़रिए से हासिल करनी होती है। ऐसे पेशेंट्स जो हमारे पास एडमिट होते हैं उनका ऑपरेशन होता है, चाहे वो एब्डोमिनल सर्जरी हो, कार्डियक सर्जरी हो या रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो। ट्यूबरकुलोसिस के साथ हमारे पास आते हैं बहुत सारे लोग, या रेस्पिरेटरी मसाइल के साथ आते हैं जिनकी लंग्स की कैपेसिटी बहुत कम होती है। तो उसमें हम स्पायरोमीटर का इस्तेमाल करवाते हैं। लेकिन इसको तरीका क्या है करने का, वो मैं आपसे शेयर करूँगा। देखिए, सबसे पहले आप इसका कैप यहाँ से ऐसे निकालेंगे। पेशेंट से कहेंगे कि आप इसको माउथ में रखें। माउथ में रखने के बाद ज़ोर से सक करें, जैसे ही मैंने रखा माउथ में, और इसको उठाया। तो ये 200, 400, 600, 800, 1000 एंड 1200, 1200 तक इसकी रीडिंग होती है। इसको पेशेंट को आप कैसे समझाएंगे? पेशेंट से कहेंगे कि आप 200 पर उठाएं ये बॉल। आपने 200 एरो का निशान दिया हुआ है, वहां पर आपने सेट किया है इसको। उसके बाद पेशेंट से आप कहेंगे कि इसको 5 सेकंड तक होल्ड करके रखें। अब 5 सेकंड तक वो अगर पेशेंट होल्ड कर लेता है, या 3 सेकंड तक होल्ड करता है, या 4 सेकंड तक होल्ड करता है, आप उस 200 को मल्टीप्लाई करेंगे 5 से। तो वैल्यू बनती है 1000। 1000 ml। और इसी तरीके से जब वो 1200 पर पेशेंट करता है स्पायरोमीटर और होल्ड करता है 4 सेकंड, 5 सेकंड, तो उसको आप कैलकुलेट करेंगे 1200 मल्टीप्लाई बाय 4, 1200 मल्टीप्लाई बाय 5। 1200 को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे 5, अब 5 सेकंड से मल्टीप्लाई करेंगे, और इसमें लिखा होता है 1200 cc इज स्लैश एंड सेकंड। तो सेकंड सेकंड कैंसिल हो गए, सीसी और एमएल एक ही बात है। 1200 मल्टीप्लाई करेंगे 5 से तो आपकी 6000 ml या 6 लीटर जो आपकी लंग कैपेसिटी है वो अचीव हो जाएगी। सबसे अच्छा ये होता है कि आप अपने लंग्स को जो मेंटेन करते हैं, जो ऑक्सीजन मेंटेन करने का तरीक़ेकार है, एंटीऑक्सीडेंट प्रोडक्ट्स का यूज़ करें। अपने एटमॉस्फेयर में वहाँ पर बैठें जहाँ पर आपको ऑक्सीजन बहुत अच्छी मिल सके। ऐसे पेशेंट जो अस्थमा का शिकार हैं, या जिनकी जो है वो लंग्स में ब्लैक हो जाता है उनका, और वो सांस सही तरीके से, ऑक्सीजन उनके लिए अच्छी नहीं है, तो उस कंडीशन में कोशिश करें कि यूज़ नहीं करें ये। इसका तरीक़ेकार फिर ये होता है कि आप इसको उल्टा करके, और बजाय अंदर सांस लेने के, सांस को बाहर की तरफ करेंगे। तो ये इसके लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है, दोनों कंडीशन में बहुत अच्छा है। आप प्लीज़ इसको ज़रूर यूज़ करें और फिर मुझे अपनी राय से आगाह करें कि ये आपको कैसा लगा। और ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है आफ्टर सर्जरी, या आप जो है किसी को रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो तो वो यूज़ कर सकता है, उसकी सांस बहुत अच्छे से बहाल हो सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सईद शेख को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। थैंक यू सो मच।